सलवात बर मोहम्मद अल्लाह उमा सल्ले अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद वज्जुल फरजु। रन से जब अकबर का लाशा आएगा, रन से जब अकबर का लाशा आएगा, माँ से क्यों कर दिल संभाला जाएगा, रन से जब अकबर का लाशा आएगा, जितने दुश्मन हैं गमी शब्बीर के, जितने दुश्मन हैं गमी शब्बीर के, एक भी उनमें न बख्शा जाएगा, रन से जब अकबर का लाशा आएगा, सीने अकबर में अबरछी देख कर बाप ताबे जब्त क्यों कर लाएगा, रन से जब अकबर का लाशा आएगा, रन से जब अकबर का लाशा आएगा, लाश उठाएंगे जो अकबर की हुसैन, लाश उठाएंगे जो अकबर की हुसैन, सब्र अय्यूबी का दिल थर्राएगा, रन से जब अकबर का लाशा आएगा। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون والتور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله من الشيطان اللين رجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لي وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم روين فاطمة الزهراء سلام الله عليها نقال دخل برسول الله صلى الله عليه وآله في بزل الأيام فقال لي يا فاطمة إني رجعت في بطني زوفا فقلت له أعوذك بالله أبتا من الزوف فقال لي يا فاطمة إتني بالقصة يماني وقتي نتبه قالت فاطمة سلام الله عليها فاتيت بالقصة وقتي نتبه فسيرة أنظر إليه وزجرت لن يطلع نورا كان القمر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه
قالت فاطمة السلام الليلة فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن عليه السلام قد قال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي وقرتيني فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأن رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله قلت نم إن جدك نائم تحت الكسائي فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكسائي وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا رسول الله اتزمت كل معكم تاتا هذا الكسائي قال عليك السلام يا ولدي قد أذنت لك فدخل الحسن عليه السلام معهم تاتا الكسائي اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه قالت فاطمة السلام الليلة فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل فقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرتين وسمرت فوادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأن رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله قلت نعم يا بني إن جد وقاك تحت الكسائي فأقبل الحسين عليه السلام نحو الكسائي قال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا رسول الله يتجنت كل معكم تاتا هذا الكسائي قال عليك السلام يا ولدي قد أذنت لك فدخل الحسين عليه السلام معهم تاتا الكسائي اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه فما كانت إلا ساعة وإذا بأبي الحسنين علي بن أبي طالب عليه السلام قد أقبل قال السلام عليك بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا ابن عم رسول الله فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأن رائحة أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم والدك تحت الكسائي فأقبل علي عليه السلام نحو الكسائي وقال السلام عليك يا رسول الله السلام عليك من اختاره الله تسند قل معكم تاتا هذا الكسائي فقال صلى الله عليه وآله وسلم عليك السلام يا ولي الله يا علي قد أذنت لك فدخل علي عليه السلام معهم تحت الكسائي اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ثم أقبلت فاطمة السلام الليلة نحو الكسائي قالت السلام عليك يا أبتاه السلام عليك يا رسول الله تزنت قل معكم تاتا هذا الكسائي فقال عليك السلام بزتي ويا قرتين يا فاطمة قد أذنت لك فدخلت فاطمة معهم تحت الكسائي اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه فلم أكتمين جميعا تحت الكسائي قال الله تعالى يا ملائكتي وسكان سماواتي وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مهدية ولا أرض مهدية ولا قمر منيرا ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بيسري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكسائي فقال جبريل السلام يا ربي ومن تحت الكسائي قال الله تعالى لبيت نبوة وماد رسالة فاطمة وأبوها وبلوها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم فقال جبريل يا ربي أتزن إلى البيت أرض لكم معهم سادسا قال الله تعالى نم قد أذنت لك فبطل أمين جبريل وأقبل نحو الكسائي وقال السلام عليك يا رسول الله السلام عليك من اختاره الله إن على أجل يقوك السلام يكسو بالطية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مهدية ولا أرض مهدية ولا قمر منيرة ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بيسري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذنت كلام معكم تاتا هذا الكسائي فأذن أنت يا رسول الله قال نعم قد أذنت لك فدخل جبريل معهم تحت الكسائي وقال لهم إن الله أزل قد هو عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس وأهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه فقال علي عليه السلام يا رسول الله أكبر مال جلوسنا حضرت تلك السائي من الفضل عند الله تبارك وتعالى فقال رسول الله صلى الله عليه وآله ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل
اهل الارض وفي جمن من شيطنا ومهيبنا الى ولدت الله والرحمه فحسبه الملائكه واستغفرت لهم لا يتفرقوا اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم فقال علي عليه السلام اذا والله فزنا وفازت شيطنا ورب الكعبه اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم فقال رسول الله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل اهل الارض وفي جمع من شيدنا ومحبينا وفيه مغم بلا فرج الله همه يا الله ولا مغم بلا وكشف الله غمه يا الله ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته يا الله يا الله يا الله اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسويتنا وكذلك شيطنا فازوا وسويتنا في الدنيا والآخرة اللهم صل على محمد وعلى الطاهرين وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين امين يا رب العالمين بحق چهار دماسومين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم अकबर तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो अकबर तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो इस आलम गुर्बत में तुम्हें जाने दूं कैसे इस वक्त मुसीबत में तुम्हें जाने दूं कैसे इस वक्त कयामत में तुम्हें जाने दूं कैसे ऐ लाल जो तुम इज़्ने विगा मांग रहे हो तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो अकबर तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो क्या गुजरेगी इस बाप के दिल पर नहीं सोचा तुमने ये मेरी जाली अकबर नहीं सोचा मर जाऊंगा मैं तुझसे बिछड़ कर नहीं सोचा तुम मुझसे ज़ईफ़ी का असा मांग रहे हो तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो दिल रोता है नजरों से अगर दूर हो बेटा किस तरह जुदाई तेरी मंजूर हो बेटा तुम ही मेरी आंखें हो मेरा नूर हो बेटा तुम मुझसे आंखों की जिया मांग रहे हो तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो अकबर तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो दुनिया से गया जिस घड़ी महबूब खुदा का नाना की जियारत को तड़पता था नवासा ए लाल तुझे इसलिए खालिक से था मांगा मकबूल हुई मेरी दुआ मांग रहे हो तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो
अकबर तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो, तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो। एक रोज तुझे आने के मांगा था पुपी ने, 18 बरस नाजों से पाला था पुपी ने, बेटों से भी ज्यादा तुझे चाहा था पुपी ने, एहसान जो जैनब ने किया मांग रहे हो, तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो। अकबर तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो, तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो। लबों से निकल कर अजान रो रही है, मुसल्ले पे अकबर की माँ रो रही है, मुसल्ले पे अकबर की माँ रो रही है। अभी तो गया भी नहीं रन में अकबर, अभी दिल है अकबर का सीने के अंदर, मगर फिर भी नोके सिना रो रही है, मुसल्ले पे अकबर की माँ रो रही। गिने में अकबर जहाँ जमी पर कदम के कुछ पड़े हैं, बहन देख के वो निशान रो रही है, मुसल्ले पे अकबर की माँ रो रही है। ये ज़ैनब सजा दे तेरे सर पे सहरा, ए नाजों के पाले जरा तू ठहर जा, के ओनो मोहम्मद की माँ रो रही है, मुसल्ले पे अकबर की माँ रो रही है। वहाँ पर मदीने में रोती है सुगरा, यहाँ पर सकीना के लब पर है नोहा, बहने की यहाँ एक वहाँ रो रही है, मुसल्ले पे अकबर की माँ रो रही है। पड़ा होगा बेगोड़ बेटा जो बन में, बंधेंगी अजादारो मादर रसन में, यही सोच केरी सुमारो रही है, मुसल्ले पे अकबर की माँ रो रही है। सिना खा के रन में जो तड़पेगा अकबर, तो भाई मेरा दिल संभालेगा क्यों कर, यही कह के ज़ैनब बयां रो रही है, मुसल्ले पे अकबर की माँ रो रही है, मुसल्ले पे अकबर की माँ रो रही है। हुसैन अल गरीब अल हुसैन, हुसैन अशहीद अल हुसैन, दुहाई दुहाई खुदारा दुहाई, ये दाश्ते बला में है कैसी तबाही, भाई बहाया है किसने ये खूने मोहम्मद, कयामत ये धाई हुई किसने लाई, जवान नो बुजुर्ग मारा गया है, शहीदों में शाम है नन्ना सिपाही, हुसैन अलगरीब बल हुसैन, हुसैन शहीद अल हुसैन।
हैं, किया जश्न बरपाई अहले हवास ने, शहीदों के जाश में ढंग के बजाए, जला डाले आले मोहम्मद के खेमे, सकीना के मुंह पर तमाचे है मारे, जो बीमार था उसको बिस्तर न छोड़ा, नबी जादियों पर भी धुर्रे चलाए, हुसैन अल गरीब अल गरीब अल हुसैन, हुसैन शहीद अल शहीद अल हुसैन। अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद वाले, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद बच्चल पर जाओ। अकबर तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो, तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो, तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो, इस आलम गुर्बत में तुम्हें जाने दूँ कैसे, इस दश्त मुसीबत में तुम्हें जाने दूँ कैसे, इस वक्त कयामत में तुम्हें जाने दूँ कैसे, एलाल जो तुम इस निविगा मांग रहे हो, तुम बाप से मरने की रजा मांग रहे हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद बच्चल पर जहम। सलवात पर मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजहुम। कहती थी ये आँखों भरी मैं याद से लिपट कर, हाय हाय अली अकबर, हाय हाय अली अकबर, अरमान था पहनाऊंगी पोशाक शहानी, अफसोस के रासाई न तुझ को ये जवानी, कैसा था मुकद्दर, हाय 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 अली अकबर, हाय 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 अली अकबर, तुम हिचकियाँ ले ले के जो दम तोड़ रहे हो, सलवात बर मोहम्मद मोहम्मद वाले बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वज्जिल फरजहुम। उठाई जाती नहीं मुझे से लाशे अकबर आज, अदरकनी आबास अदरकनी आबास, सहारा मांग रहा है हुसैन बिन अली, सहारा मांग रहा है हुसैन बिन अली, नहीं है नूर नजर खा
रहा हूँ ठोकर आज, अदरकनी अब्बास अदरकनी अब्बास। पड़ा है खून में आठा रासा साल कारमा, नहीं है नूर नजर खा रहा हूँ ठोकर आज, अदरकनी अब्बास अदरकनी अब्बास। हुसैन लाश से लिपटे ये रो के कहते थे, हुसैन लाश से लिपटे अकबर आज, अदरकनी अब्बास अदरकनी अब्बास। चले भी आओ जरा दे रे के लिए भाई, चले सरवर आज, अदरकनी अब्बास अदरकनी अब्बास। उठाई जाती नहीं मुझ से लाश अकबर आज, अदरकनी अब्बास अदरकनी अब्बास। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वज्जुल फर्जुम। फर्शे मजलिस में फातिमा जहरा, लम्हा लम्हा शुमार करती है। ऐ आज़ादारों आओ मजलिस में, फातिमा इंतजार करती है। सलवात। फातिहा। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الواحد الأحد الصمد
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الصلاة والسلام على الأول العدد ورسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. رحمة الله على المحبين ولعنة الله على الأعداء أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تعالى في كتابه الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العلي العظيم. परवरदिगार आलम अपनी मुहकम किताब में सूरह हिज्र की आखिरी आयतों में इरशाद फरमा रहा है, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, अपने रब की तस्बीह करो। अल्लाह तारीफ पसंद परवरदिगार है, वो चाहता है कि उसके बंदे उसकी हम्द करें, उसकी तारीफ करें। वकुम मिनस साजिदीन, और चाहता है कि उसके बंदे सजदा गुजार रहें। अल्लाह पर ईमान लाने के बाद खुदा ने जो हमसे बहुत सारे मुतालबे और तकाजे किए हैं, उनमें से ये उसका तकाजा है कि मेरी तारीफ करो, सजदा करो और इतनी इबादत करो, हत्ता यातियकल यकीन, कि तुम्हें यकीन आ जाए। अल्लाह सिर्फ तुम्हारे जहनों तक ना रहे बल्कि वो तुम्हारे दिल तक पहुंच जाए। दीन सिर्फ तुम्हारी जबानों पे ना रहे बल्कि दीन तुम्हारे दिलों तक पहुंच जाए। अंजुमापा की जो मजलिस और तकरीरें हो रही थी वो गदीरी इस्लाम पर हो रही थी, और यकीनन हमारा इस्लाम गदीरी इस्लाम है। हमने जिस दीन को माना है वो पैगंबर इस्लाम ने अपनी हयात में हमें जो दिया, अल्लाह के रसूल ने हमें अपनी जिंदगी में जो दिया, हमने उसको अपना अकीदा बनाया। बाकियों के फजाइल हैं, बाकियों के अकीदे हैं, जिन्होंने बादे पैगंबर अपने अकीदे बनाए और रसूल के बाद के मामलों को खुद अपने हाथों से बनाया। लेकिन ये इनफिरादियत है हमारी कि हम जो कुछ मानते हैं वो सब रसूल ने अपनी जिंदगी में हमें दिया है। अल्लाह के रसूल ने अपनी हयात में हमें ये बता दिया कि वो वक्त आएगा मैं तुम्हारे दरमियान से चला जाऊंगा, लेकिन दो गिरा कद्र चीजें छोड़कर जाऊंगा। हिदायत का सिलसिला बाकी होगा, रिसालत आखिरी रसूल आकर चला जाएगा कयामत तक के लिए। जो रसूल है वो तुम्हें जो हिदायत का रास्ता देकर जा रहा है वो यही है कि मैं तुम्हारे दरमियान अल्लाह की किताब को छोड़कर जा रहा हूँ और अहले बैत को छोड़कर जा रहा हूँ। हमने मौलाए कायनात को माना मौला के कहने पर नहीं बल्कि रसूल ने हमें बताया कि ये मेरा जानशीन होगा, ये मेरा खलीफा होगा। मेरे बाद भी दीन की बातें जब तुम्हें समझ में नहीं आएंगी, दीन के मसाइल होंगे, तो अली को मैं तुम्हारे दरमियान छोड़कर जा रहा हूँ। और सिर्फ अली तक नहीं बल्कि उसके बाद जो उसके वारिस होंगे, इस दीन के वारिस होंगे, अल्लाह के रसूल ने गदीर के खुतबे में ये जिक्र किया था। और जिस तरह से आप देखें वो पूरा मुकम्मल खुतबा है पैगंबर इस्लाम का, जिसमें तवल्ला भी है, तबर्रा भी है, बारहवें इमाम का जिक्र भी है
और हिदायत का ये सिलसिला अल्लाह की तरफ से अपनी मर्जी से नहीं किया, पैगंबर इस्लाम ने इस चीज को वाज़ह किया था। गदीर और मुहर्रम में फर्क यही है, गदीर पैगाम था अपने अकीदे को सुधार लो, मुहर्रम पैगाम है अपने अमल को सुधार लो। अली की विलायत को मानो और उस सिलसिले को मानो कि जिसको पैगंबर इस्लाम मुतारफ करवा रहे हैं, जिसे तुम्हारे लिए छोड़ कर जा रहे हैं, अपना अकीदा सही करो। और मुहर्रम यहां पर हमारे अमल के लिए, इमाम हुसैन ने ये क्या कहा कि हम उम्मत जद्दी की इस्लाह के लिए जा रहे हैं, ये नहीं कहा कि यजीद की इस्लाह करने जा रहे हैं। उम्मत को इस्लाह की जरूरत है जो यजीद जैसे को अपना खलीफा मान रहे हैं। तो इस्लाह के मैदान में अमल के लिए मुसलमान थे, मस्जिदें थी, अजानें हो रही थी, लेकिन उस दीन को, उस इबादत को मस्त किया जा रहा था। यजीद का ऐलान यही था, नमाजें भी पढ़ेंगे, शराब भी पियेंगे, माहे रमजान के रोजे भी रखेंगे, नाच गाने की महफिलें भी करेंगे, ये भी करेंगे, वो भी करेंगे। जो हकीकी दीन था, जो हकीकी इस्लाम पैगंबर इस्लाम लेकर आए थे, मासूमीन को जिसका जिम्मेदार बनाया था, इमाम हुसैन ने उस दीन को बचाने के लिए अपना सब कुछ कुर्बान किया। तो गदीर और मुहर्रम में अगर मुख्तसर करके फर्क देखें तो यही है कि अमल करने वाले, हकीकी दीन पर अमल करने वालों की कमी थी। आज अगर इंसान अमल के मामले में कमजोर है तो सिर्फ और सिर्फ इमाम हुसैन का मुहिब है। हकीकत में मकसद सैयदुश्शुहदा पूरा नहीं हो रहा है कि जिस मकसद के लिए इमाम ने इतनी बड़ी कुर्बानी दी है। गदीर से आप देखें, आठवें इमाम, इमाम अली अर्रिजा अलैहि सलातो वस्सलाम, जब मुहर्रम आता था, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज, मुहर्रम आता था, मौला हुक्म देते थे कि अब कोई हंसेगा नहीं, अब किसी के घर में खुशी होगी नहीं, अब सियाह लिबास पहनेंगे, अब सियाह घरों पर झंडियां होंगी, और अब बिल्कुल शोक का माहौल होगा जब तक कि मुहर्रम होगा। लोग पूछते थे, फरजंदे रसूल आप मुहर्रम को इतनी अहमियत क्यों देते हैं? तो मौला जवाब देते थे कि हम अहले बैत को बड़ी हसरत है, हम नहीं चाहते जिस तरह लोगों ने गदीर भुला दी, मुहर्रम भी भुला दें। लोगों ने गदीर को भुला दिया, ये मसला सिर्फ मौला अली का नहीं था कि अच्छा ठीक है, मौला को हक नहीं मिला, मौला ने सब्र कर लिया, मौला को अल्लाह जजा देगा। ये गदीर का जो निजाम बदला गया, विलायत को जो लोगों तक नहीं पहुंचने दिया गया जो रसूल खुदा ने कहा था, तो इससे सिर्फ मौला अली का नुकसान नहीं हुआ, पूरी उम्मत मुस्लिमा का नुकसान हुआ, ये हम सबका नुकसान हुआ। हमारा एहतजाज है कि जिन लोगों ने उस निजाम को अमल में लाने नहीं दिया और अपने निजाम को लाकर नाफिज किया, तो यह एहतजाज है कि रसूल अल्लाह जो दीन देकर गए थे, पैगंबर इस्लाम ने जिस तरह से हमें बता दिया था कि देखो मैं तुम्हें लावारिस छोड़कर नहीं जा रहा हूं। इंसान एक पौधा भी लगाता है अपने घर में, उसके लिए भी फिक्रमंद होता है कि कहीं मुरझा ना जाए, अगर खुद पानी ना दे सकता हो तो किसी से कह के जाता है कि देखो इसको पानी देते रहना, ये मेरा पौधा सूख ना जाए। तो एक पौधे के लिए तो इंसान फिक्रमंद होता है। रसूल अल्लाह ने दीन और इस्लाम को जो इतनी जहमतों के साथ इसकी तबलीग की, 23 साल की रसूल अल्लाह की जो मेहनत है, उसके लिए बात का कोई फैसला नहीं किया, ये हो ही नहीं सकता। अल्लाह के रसूल पर तोहमत है ये इतनी बड़ी, ये जो लोगों ने रसूल के मामले को, मौलाए कायनात को सिर्फ जबान से नहीं बल्कि हाथों पर बुलंद करके दिखाया था। आप देखेंगे पैगंबर ने हमें तौहीद भी समझाई है, तौहीद का निजाम भी पहुंचाया है। बैसत के बाद से रसूल अल्लाह बार बार ये भी कहते रहे मैं अल्लाह का रसूल हूं, लेकिन वो मामला इस तरह से लोगों के सामने पेश नहीं किया जिस तरह से इंतजाम किया विलायत के निजाम को देने के लिए। बाकायदा मजमे को रोकना, मिंबर का बनवाना, मौलाए कायनात को अपने हाथों पे बुलंद करना, ताकि कोई एक बंदा भी ये ना कह सके अल्लाह के रसूल हमें तो मालूम ही नहीं था। ये अली है, अपने हाथों पे बुलंद करके बताए कि कल को कोई दूसरा अली भी ना चलाए। तो अजीजों, यहां पर हमारे लिए जरूरी है कि वो दीन जो गदीरी दीन है, हम उसको जिंदा रखें और वाकई आने वाली नस्लों को
हमारी हमारे पास जो ये अमानत है इसको आने वाली नस्लों तक पहुंचाते रहे। यही तरीका रहा है 1100 साल से जो हमारा इमाम गैबत में है। कुछ लोगों ने ये चीज हम तक पहुंचाई, ऐसा नहीं है। देखिए एक मिसाल, जैसे जनाब अबू जर गफारी, ज़ईफ, 84 साल के ज़ईफी में वो खजूर की बीज जमीन में बो रहे थे, लोग उनका मजाक उड़ा रहे थे, अबू जर आप इतने ज़ईफ हैं और कम से कम इन बीज को दरख्त बनने में, फल देने में 7 साल लगेंगे और आप तो इतने ज़ईफ हैं, इतने कमजोर, ऐसा लगता है कि अभी 2-4 दिन ही में इस दुनिया से चले जाएंगे, फिर आप ये दरख्त क्यों लगा रहे हैं, ये ज़हमत क्यों कर रहे हैं। जनाब अबू जर गफारी ने जवाब दिया और बेहतरीन जवाब है, क्यों अल्लाह के रसूल ने कहा था मेरी उम्मत का लुकमान है। जैसे जनाबे लुकमान हिकमत की बातें करते थे, ऐसे अबू जर गफारी हिकमत की बातें करते हैं। कहा, पहला जवाब तो ये दिया, तुम कौन होते हो कजा और कद्र का फैसला करने वाले, तुम्हें क्या पता है कि किसको कब मौत आने वाली है, कजा और कद्र अल्लाह के हाथ में है। और फिर जो दूसरा जवाब दिया वो यही था, मैंने बहुत सारे ऐसे फल खाए हैं जिसके दरख्त दूसरों ने लगाए थे, आज हमारे पास जो कुछ है वो सब हमारा ही, हमारी ही मेहनतें नहीं है, इसके पीछे बहुत सारे लोगों की मेहनतें हैं। हाँ, उसके अंदर हमने अपना कंट्रीब्यूशन डाला होगा, लेकिन जो कुछ हमारे पास है ये सिर्फ हमारा नहीं है। जनाब अबू जर कहते हैं मैंने बहुत से ऐसे फल खाए हैं जिसके दरख्त दूसरों ने लगाए थे, अब मैं अपनी जिम्मेदारी समझता हूं कि मैं भी कुछ करके जाऊं ताकि आने वाली नस्लें उससे इस्तेफादा करें। मैं ये दरख्त लगाकर जा रहा हूं तो अपने लिए नहीं, जैसे दूसरों ने मेरे लिए लगाए थे, अब मेरी जिम्मेदारी है कि आने वाली नस्लों के लिए मैं भी कुछ छोड़कर जाऊं। ये दीन हम तक पहुंचता रहा, कुछ लोगों की मेहनतें हैं इसके पीछे कि आज 1400 साल के बाद इमाम हुसैन की शहादत के हम दीन की बातें कर रहे हैं, मुहर्रम के जरिए गदीर की बातें कर रहे हैं, विलायत की बातें कर रहे हैं। अब हमारी जिम्मेदारी है कि आने वाली नस्लों तक इस हकीकत को पहुंचाएं, ये चीजें सिर्फ हम तक ना रह जाएं, सिर्फ हम इस्तेफादा करें, ऐसा नहीं है, इसको आगे पहुंचाना, ये अमानत है जो अब हमारा हम तक आ चुकी है, अब इसको इसके आगे वाली जनरेशन को हमें देना है कि देखो अब इस तुम हक को समझ लो, हक को पहचान लो। इसलिए कि इंसान आज मिजाज जो बन गया है ना, वो सिर्फ ये देखता है कि कितनी बड़ी पर्सनैलिटी किस तरफ है। जब जंगे जमल हो रही थी तो कुछ लोगों ने मौलाए कायनात से कहा, मौला हम कंफ्यूज हैं, इसलिए कि एक तरफ आपको देख रहे हैं, एक तरफ बड़ी बड़ी शख्सियतों को देख रहे हैं, रसूल की घरवालियां हैं, हम डिसाइड नहीं कर पा रहे कि हक किस तरफ है, रसूल की घरवालियां भी हैं और आप भी हैं। मौला ने कहा ये मत देखो कितनी बड़ी शख्सियत कहाँ है, हक को पहचानो, तुम्हें हक की मारिफत होना चाहिए, जब तुम हक पहचान जाओगे तो उस हक पर चलना, उस हक के लिए अपनी जान देना तुम्हारे लिए आसान हो जाएगा। ये देखो पैगंबर ने किसको पहचानवाया, अल हक को मा अल अलियो, अल अलियो मा अल हक, अल्लाह के रसूल ने किसको हक कहा था, ये तो लोगों के दरमियान कहा था ना कि अली हक पर है, अली हक के साथ है, हक अली के साथ है। तो ये मत देखो कि कौन सी बड़ी शख्सियत किस तरफ है, पहले हक को पहचानो और फिर उसका साथ देने के लिए आगे बढ़ो। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, खुदा चाहता है ईमान लाने के बाद उसकी तारीफ करें, उसके सजदा करें। वकुम मिनस साजिदीन, वअबुद रब्बका, इतनी इबादत कर अपने माबूद की, हत्ता याति अकल यकीन, के तुझे यकीन आ जाए। दरमियान की मंजिल में चलने के लिए अल्लामा ज़ीशान हैदर जवादी बेहतरीन अंदाज से इस यकीन की मंजिल को पेश करते हैं और कहते हैं कि मोमिन को यकीन उसकी रहमत पर भी हो, उसके गजब पर भी हो। यानी अल्लाह ये नहीं कहता कि तुम मेरी रहमत को देखकर, मेरी मेहरबानियों को देखकर ये भूल जाओ कि मैं कहार और जब्बार भी हूं,
और मेरे गजब को देखकर, मेरे अजाब को देखकर ये भूल जाओ कि मैं मेहरबान भी हूं, मैं अपने बंदों को माफ करने में जल्दी भी बहुत करता हूं, मैं सरी या रजा भी हूं। इसी चीज को समझाते हुए खौफ और रजा, यानी खौफ भी हो उम्मीद भी हो, ऐसा ना हो कि खौफ की वजह से उम्मीद का दामन हाथ से छूट जाए और इतनी उम्मीद कर लो परवरदिगार आलम से कि एक नेकी, एक अमल, एक नमाज मेरे नाम आमाल में ना हो, लेकिन मुझे उसकी रहमत पर इतना भरोसा है। नहीं, दरमियान का रास्ता अख्तियार करो, कहा यकीन उसकी रहमत पर भी रखो। पूरे कुरान का अगर तुम समझना चाहते हो तो अल्लाह ने पूरे कुरान को सूरह अलहम्द में रखा है, और किस तरह से हमें आमादा किया है कि देखो शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वो रहमान और रहीम है, रब्बुल आलमीन है, फिर रहमान और रहीम है, तो उसकी मेहरबानी की तकरार कर करके रहमान और रहीम जबान पे बार बार लाकर ये नहीं भूल जाना कि वो मालिक यौमिद्दीन भी है, वो दीन के दिन का मालिक भी है। एक दिन वो आएगा जब वो पूछेगा कि आज किसकी हुकूमत है, तब ये भी कहा जाएगा कि कहार और जब्बार की हुकूमत है, वहां पर नहीं कहा जाएगा कि रहमान और रहीम, हालांकि उस वक्त भी वो मेहरबान है। तो रहमत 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 की बात सुनकर इतने ज्यादा बेफिक्र नहीं हो जाना, गफलत में नहीं चले जाना कि तुम उसके अजाब को भूल जाओ, उसके गजब को भूल जाओ, किन बातों से वो नाराज हो जाता है। और फिर अगर गुनाहों के साथ जिंदगी गुजर रही है तो इतना मायूस भी नहीं हो जाना ये सोचकर कि अब तो आधे से ज्यादा जिंदगी, इतनी जिंदगी खताओं में, गुनाहों में गुजर चुकी है, अब कोई रास्ता नहीं है। नहीं, उसका दरवाजा खुला हुआ है, वो चाहे जब इंसान को जिस तरह से माफ कर, छोटा सा अमल भी कभी इंसान की बख्शिश के लिए, मगफिरत के लिए बहुत काफी हो जाता है अगर अल्लाह की रहमत शामिल हाल हो जाए। तो यही कहा अल्लामा ज़ीशान अदर जवादी ने, यकीन अल्लाह की रहमत पर भी पूरी तरह से करो, उसके गजब पर भी पूरी तरह से करो, लेकिन रहमत की वजह से गफलत में नहीं जाना कि गजब ने, और गजब की वजह से इतने नाउम्मीद नहीं हो जाना कि कभी अल्लाह की बारगाह में आकर ये सवाल ही नहीं कर सको, खुदाया क्या मुझ जैसे गुनहगार को भी बख्श दिया जा सकता है, मुझ जैसे गुनहगार को भी माफी मिल सकती है। फिर वो दीन, वो गदीरी दीन जिसको पैगंबर ने हमें दिया, उसको सिर्फ जबान से भी नहीं बल्कि उस इस्लाम को इस तरह से तस्लीम करो, अल इस्लाम हुवत तस्लीम, सिर्फ उस पर ईमान नहीं लाओ, तस्लीम एक्सेप्ट करो, अत तस्लीम हुवत तस्दीक, तस्दीक करो उसके मामले में, क्योंकि दीन नकली नहीं बल्कि अकली हो, अकल के बिना पर दलीलें हो तुम्हारे पास, अगर तुम खुदा को वाहिद जानते हो तो सिर्फ इसलिए नहीं कि हमारे घर वाले उसको वाहिद जानते हैं, हमें कलमा वही पढ़ाएंगे, बल्कि अक्ल से इस चीज को समझो कि वाकई वो वाहिद क्यों है और क्यों होना चाहिए, क्यों अल्लाह ने रिसालत के सिलसिले को, क्यों 124,000 अंबिया को। देखिए, दो लोगों को जब खुदा की बारगाह में पेश किया जाएगा, अल्लामा मुर्तजा मुतारी कहते हैं कि एक मुसलमान होगा, एक काफिर होगा, और खुदा उस मुसलमान से कहेगा कि तुम क्यों मुसलमान हो, तुम क्यों खुदा को मानते हो। वो क्या कहे, क्योंकि मैंने अपने घर वालों को देखा कि वो खुदा को मानते थे, इसलिए मैंने भी खुदा को मान लिया। दूसरी तरफ उस काफिर से अगर खुदा पूछे कि तुम क्यों बुतों की पूजा करते रहे, तो वो क्या जवाब दे, वो भी यही दे रहा है कि क्योंकि मैंने बचपन से देखा कि मेरे घर वाले यही करते आए थे, तो मैंने भी वही कहा। इसको कहते हैं नकल करना, नकल की बिना पर कुछ कर रहे थे उसको देखकर हमने भी कर लिया। अहले बैत चाहते हैं कि दलील के साथ उसकी तौहीद को भी मानो, दलील और सबूत के साथ उसकी रिसालत को मानो, दलील और सबूत के साथ अक्ल का इस्तेमाल करो और विलायत को कबूल करो। अल्लाह की बारगाह में जाने के बाद अल इस्लाम हुवत तस्लीम, अत तस्लीम हुवत तस्दीक, तस्दीक करो, जुस्तुजू करो, तलाश करो,
ये नहीं कि बस एक मरतबा तुम्हें बता दिया गया, पढ़वा दिया गया, तुम्हें 12 इमाम के नाम याद दिला दिए गए, कलमा रटा दिया गया, बस उतना काफी हो गया है। नहीं, तस्दीक करो सारी जिंदगी, उसके लिए इल्म हासिल करते रहो। और तस्दीक होवल यकीन, तस्दीक करो ताकि यकीन में इजाफा हो जाए, तुम्हारा यकीन अल्लाह की बारगाह में बढ़ जाए। और फिर यहां पर अल यकीन होवल ईमान, जब इंसान का यकीन बढ़ता है तो उसके ईमान में इजाफा होता है, ईमान बेहतर से बेहतर होता जाता है। वैसे तो हदीस आप जानते हैं क्यों इमाम की दुआ होती है कि मौला कहते हैं परवरदिगारा जब तेरी बारगाह में आने का वक्त हो मेरा ईमान उरूज की मंजिल पर हो, यानी ईमान कम भी होता है, कभी कम होता है, कभी ज्यादा होता है, कभी जोश में होता है। तो ये जो कम और ज्यादा होता है ना, जो यकीन के मंजिल में जाता है फिर उसका ईमान कभी कम नहीं होता, मासूम कहते हैं ज्यादा ही होता है, दूसरे दर्जे से तीसरे पे जा रहा होता है, तीसरे से चौथे पे जा रहा होता है। फिर अगर अपने जुमलों में कहूं अल ईमान हुवत सलमान, फिर वो ईमान बढ़ते बढ़ते, ये हदीस का जुमला नहीं था लेकिन ईमान बढ़ते बढ़ते कभी सलमान बन जाता है। और फिर जब सलमान बन जाता है तो अपने नफ्स की नहीं बल्कि अली को तरजीह देता है, अपने जमाने के इमाम को तरजीह देता है। तो ये यकीन अल्लाह की तरफ से सबके पास नहीं होता जो अल्लाह से तलब करता है। क्यों मौलाए कायनात कहते हैं, जब इमाम से पूछा ना मौला आप जिस खुदा की इबादत करते उसको देखा है आपने, इमाम कहते हैं कि अली ने किसी ऐसे खुदा की इबादत की ही नहीं है जिसे देखा ना। तो अली पर एतराज करने के लिए तो लोग बिल्कुल तैयार होते थे, कोई मौका हाथ से ना छूटे, या अली पैगंबर कहकर गए हैं कि अल्लाह दिखाई नहीं देता। कहा मैंने कब कहा कि मैं इन आंखों से देखता हूं, मैं अपने दिल से महसूस करता हूं, मेरा खुदा हर वक्त मेरे साथ होता है, उस खुदा की मैं इबादत करता हूं। और फिर इमाम का क्या कहना है कि अगर तुम्हारे पास इतना यकीन नहीं है कि तुम खुदा को देख सको, यानी अपनी दिल की आंखों से उसको महसूस कर सको, तो कम से कम इतना यकीन तो रखो कि वो तुम्हें देख रहा है। हम नहीं देख सक रहे लेकिन वो तो हमें देख रहा है, सिर्फ मजलिसों में नहीं देखता, घर में भी देख रहा होता है, हर लम्हा हम पर नजर होती है। सिर्फ नेकियां करते वक्त ही वो नहीं देख रहा होता, जब हम गुनाहों की तरफ बढ़ते हैं ना उस वक्त भी देख रहा होता है। इमाम हुसैन, आप जानते हैं करबला में जनाब हबीब इब्ने मजाहिर कहते हैं कि एक एक मुसीबत पड़ती थी सैयदुश्शुहदा के चेहरे का नूर बढ़ता जाता था। ऐसे ही इमाम के चेहरे पे कितना नूर होगा, लेकिन एक एक मुसीबत इमाम के चेहरे का नूर बढ़ता जाता है। ऐसी जो ऐसा नहीं है कि इस्लाम किसी को संग दिल बनाने आया है, इस्लाम किसी के दिल को पत्थर बनाने नहीं आया है, लेकिन अल्लाह की जात पर जब यकीन होता है तो चेहरे का नूर सैयदुश्शुहदा का बता रहा है। हबीब इब्ने मजाहिर कहते हैं मौला इस मुसीबत के वक्त में हम देख रहे हैं कि आपके चेहरे की कैफियत कुछ और है, नूर और ज्यादा बढ़ता जा रहा है। इमाम हुसैन कहते हबीब इसलिए कि मुझे यकीन है जो मुसीबत मुझ पर गुजर रही है मेरा खुदा देख रहा है। हाँ, जवान का लाशा उठाएगा तो बाप रोएगा, तो 6 महीने के बच्चे के गले पर तीर से शोभा जब बाप देखेगा तो रोएगा, तो जिसको बचपन से पाला प्यार से पाला उसके जिस्म के टुकड़ों को जमा करेगा तो रोएगा। तो इसलिए कि इस्लाम संग दिल बनाने के लिए नहीं आया है, लेकिन दिल किस लिए मुतमईन है, क्यों नफ्स से मुतमईन ना है, इसलिए कि मुझे यकीन है मेरा खुदा मुझे देख रहा है, मैं जवान का लाशा उठा रहा हूं मेरा खुदा देख रहा है, मैं 6 महीने के बच्चे के लिए पानी मांग रहा हूँ खुदा देख रहा है, मैं सुबह से लाशें उठा उठा के ला रहा हूँ मेरा खुदा मुझे देख रहा है। यकीन, इससे पहले भी 84 जंगें तकरीबन हुई रसूल अल्लाह के जमाने में,
लेकिन हर जंग में जो जाता था ना अजीजों, उम्मीद लेके जाता था शायद बच के वापस आ जाए। करबला की वाहिद जंग है, जो मैदान में जाता था उम्मीद लेके नहीं जाता था, पूरे यकीन के साथ जाता था कि जिंदा बच के वापस नहीं आएंगे। ऐसे तो बच जाने की उम्मीदें थी, लेकिन करबला में जिसको रुख्सत किया जा रहा था वो पूरे यकीन के साथ जा रहा था कि हम जा तो रहे हैं लेकिन हुज्जते खुदा पर कुर्बान होकर ही वापस आएंगे, और खुदा ही बेहतर जानता है कि किस हाल में वापस आए। ये खुसूसी यकीन था करबला वालों का। आज मुहर्रम देखा जाए, नवी मुहर्रम आ गई, कुछ घंटे और गुजरेंगे शबे आशूर हो जाएगी, कल का दिन इस तरह से गुजरेगा कि पता भी नहीं चलेगा। 10 दिन से जिसको मेहमान किया है, साल भर जिसका इंतजार करते हैं, उसे अलविदा कहने का वक्त करीब आ रहा है। ना तो दिल खोल के आजादारी कर सके, ना दिल खोल के हम मातम कर सके। अजीजों, इमाम हुसैन का जो यकीन था ना अल्लाह की जात पर, उसने हौसला दिया, कहा मेरा अल्लाह देख रहा है, वो मुझे हौसला दे रहा है, वो मुझे मरहबा कह रहा है। और फिर आज जिक्र है कड़ियल जवान जनाब अली अकबर का। जब जंग का फैसला हो गया तो सबसे पहले जनाब अली अकबर ने इजाजत मांगी थी, बाबा मुझे इजाजत दीजिए, और इमाम हुसैन ने अली अकबर को इजाजत दे भी दी थी, इसीलिए जनाब अली अकबर को अव्वल शहीद कहा जाता है। लेकिन असहाबे बावफा आगे बढ़े, कहा मौला गुलामों के होते हुए शहजादा नहीं जाएगा, पहले हम आप पर कुर्बान होंगे, पहले हम आप पर जाने देंगे। असहाबे बावफा ने अली अकबर को रोका, और उसके बाद एक सिलसिला है शहादत का, सुबह से इमाम हुसैन लाशें उठाते रहे, यहां तक कि जब अली अकबर ने फिर अब आकर हाथों को जोड़कर इजाजत मांगी कि बाबा मुझे भी इजाजत दीजिए, अली अकबर को बड़े प्यार से हुसैन ने देखा और बड़ी हसरत से कहा, अकबर ज़ईफ बाप की ख्वाहिश ये होती है कि उसका बेटा उसका जनाजा उठाए, उसका बेटा उसे गुस्ल व कफन दे। ए बेटा, औलाद को माँ बाप इसलिए पाल कर बड़ा करते हैं, वो चाहते हैं कि जब उनका दम निकल हो तो उनकी औलाद उनके सराने हो। अकबर जिंदा रहो ताकि अपने बाप का लाशा उठाओ, अकबर बाप के सराहने रहो जब हुसैन का दम निकल रहा हो। अकबर ने बेचैन होकर कहा, नहीं बाबा मैं जिंदा नहीं रह सकूंगा, मैं इस आलम में आपको देख नहीं सकूंगा, बाबा मुझे पहले इजाजत दीजिए, मुझे अपने आप पर कुर्बान होने दीजिए। इमाम हुसैन ने कहा, ठीक है अकबर, जाओ तुम्हें इजाजत दी। सबसे बड़े अकबर के हवाले किया, अकबर जाने की तैयारी करने लगे। इमाम हुसैन ने कहा, मेरे लाल इतनी जल्दी भी क्या है, जरा खैमे में जाकर माँ और फूफी से तो मिल लो, उस माँ से रुख्सत हो जो 18 साल से मन्नत बढ़ाती आई है। अकबर जब 18 साल पूरे हो जाएंगे तेरे सर पे सेहरा सजाऊंगी, उस फूफी से रुख्सत होकर आओ जिसने मेहरबान फूफी ने तुम्हें प्यार से पाला है। अब अकबर के लिए मुश्किल है, लैला से क्या कहे कि मुझे मरने की इजाजत दे, ज़ैनब से कैसे कहे उस मेहरबान फूफी से। लेकिन जब खैमे में आए देखा जनाब उम्मे लैला के हाथ बुलंद हैं, और यही दुआ है, परवरदिगारा मुझे फातिमा जहरा के सामने सुरखुरू करना, ए खुदा मुझे हिम्मत दे कि मैं अपने अकबर को हुज्जत खुदा पर कुर्बान कर दूं। अकबर खुश हो गए, माँ तो खुद दुआ कर रही है, आकर उम्मे लैला से रुख्सत। लैला ने हसरत से रुख्सत किया, एक मर्तबा दो जानू होकर जनाबे ज़ैनब के पास आकर बैठे और आन के कहा, फूफी अम्मा जरा इतना बता दीजिए
आपका मकाम ज्यादा बुलंद है या आपकी माँ फातिमा जहरा का मकाम? काकबर, तुमसे उम्मीद नहीं थी ऐसे सवाल की। यकीनन मेरी माँ खातून जन्नत है, सैयदतुन्निसा है। ये सवाल क्यों कर रहे हो? काफिर ये बताइए, जब आपकी माँ का मकाम ज्यादा है तो फिर आपकी माँ के बेटे का मकाम ज्यादा है या आपके बेटे का मकाम ज्यादा है? ज़ैनब ने कहा, यकीनन खातून जन्नत का बेटा हुज्जत खुदा है, हुसैन जमाने का इमाम। अकबर, ये क्यों पूछ रहे हो? कहा, फूफी अम्मा, फिर एक काम कीजिए ना कि फातिमा जहरा के बेटे पर अपने बेटे को कुर्बान कर दीजिए। ज़ैनब समझ गई अकबर इजाजत लेने आए। कहा, अकबर अगर इस तरह से नहीं कहते ना, मैं तुम्हें कभी मरने की इजाजत नहीं दे सकती थी। अजीजों, तारीख ने लिखा, जब किसी के मरने की खबर आती थी, ज़ैनब दोनों हाथों से मातम करती थी, लेकिन जब अकबर की खबर आई, ज़ैनब ने जमीन से पत्थर उठा के सर पे मारा। इस जिंदगी पर खाक मेरा अकबर, इस दुनिया में ना। अजरकुम अल्लाह, लीजिए खैमे से रुखसत हुए, बहनों से रुखसत हुए, पुपियों से रुखसत हुए, माँ से रुखसत हुए, ऐसे निकले खैमे से कि जिस तरह हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है कि भरे घर से जनाजा निकलता है, इस तरह अकबर खैमे से निकले। अजीजों, खैमे से निकले, हुसैन ने रोते हुए अकबर को सवार किया, आसमान की तरफ देखा, खुदाया गवाह रहना, अब उसे भेज रहा हूँ जो सूरत और सीरत में तेरे नबी की शबी है। अकबर को रुखसत तो कर दिया, लेकिन कुछ दूर अकबर चले थे, पीछे किसी के दौड़ने की आवाज देखी, महसूस किया कोई तेजी से चलता चला रहा है, और जमीन पर गिरा। बस एक मरतबा पलट कर देखा, ज़ईफ बाप ज़मीने करबला पर हाथों को रखे हसरत से अकबर की तरफ देख रहा है। अकबर वापस पलट कर आए, बाबा आपने तो रुख्सत कर दिया था। कहा, मेरे लाल, काश तुम्हारे जैसा कोई बेटा होता तो तुम्हें पता होता, अकबर जैसे बेटे को बाप मरने की इजाजत नहीं दिया करते। फिर से रुख्सत किया, फिर से गिरने की आवाज सुनी, वापस पलट के कहा, बाबा क्या चाहते हैं, क्या मैं मैदान में ना जाऊं? कहा, नहीं मेरे लाल, जरूर जाओ, लेकिन घोड़े का रुख मैदान की तरफ रखो, अपना चेहरा मेरे सामने रखो, अकबर आखिरी दम तक तुम्हें देखना चाहता हूँ। या कलेजा फटता है, जो बाप बेटे को मुंह मोड़ कर जाते नहीं देख सकता था, उसी जवान की मैयत अकबर की कैसे उठाई है। एक मरतबा अकबर मैदान में आए, कयामत का जिहाद किया। तारीख ने लिखा, सबसे ज्यादा दुश्मनों को इमाम हुसैन ने तहतेक किया, दूसरे नंबर पर अली अकबर का नाम है। एक शानदार जन की है जनाब अली अकबर ने, यहाँ तक कि जब एक पहलवान मुकाबले के लिए आने लगा, माँ हुसैन ने कहा, लैला अपने बेटे के हक में दुआ करो, माँ की दुआ बेटे के हक में कबूल होती है। लैला ने बच्चों को जमा किया, ए बनी हाशिम के बच्चों, मैं दुआ करती हूँ, तुम आमीन कहना। एक मरतबा हाथ उठाए, ए याकूब से यूसुफ को मिलाने वाले, मेरे बेटे को दोबारा पलटा दे, वो जो पहलवान आया था। एक मरतबा अकबर ने उसको नैजे की नोक पर उठाया, जनाब अली अकबर फतेयाब हुए, वापस खैमे में आए, माँ ने दुआ की थी, जनाब अली अकबर फिर आए, कहा, बाबा आपने देखा अकबर की जंग को देखा? कहा, मरहबा बेटा, बड़ी अच्छी जंग की, काश अब्बास इस जंग को देखता। कहा, बाबा अगर थोड़ा सा पानी मिल जाए, अभी ये पूरे लश्कर को काट के रख दूं। इमाम हुसैन ने सर झुकाया, मेरे लाल पानी कहाँ है, ऐसा करो अपनी जबान मेरी जबान में रख दो। अकबर ने हुसैन की जबान में जबान रखी, कहा, बाबा की और ज्यादा सुखी है। हुसैन ने अंगूठी उतार कर दी अकबर, इसको रखो, शायद कुछ तसल्ली मिले। फिर से अकबर को रवाना किया, अब तक वहां पर ये प्लानिंग हो चुकी थी। उमर साद ने कहा, अब एक एक करके अकबर के मुकाबले में नहीं जाना, ये हुसैन का कड़ियल जवान है, इसे बहादुरी विरासत में मिली है, चारों तरफ से अकबर को घेर कर मारो, तीर भी मारो, नैजा भी फेंको, तलवार भी फेंको। अजीजो एक निशाना है,
चारों तरफ से लाखों मारने वाले हैं। अब जो चारों तरफ से तीर भी आने लगे, तलवारें भी हैं, नैजे भी हैं, अकबर घोड़े पर संभल नहीं पा रहे हैं। इसी अस्ना में हसीन इब्ने नबी, खुदा लानत करे इस पर, इसने नैजा इस तरह से पीछे से अकबर के सीने में मारा। अकबर जोश में आगे बढ़ रहे थे, वो नैजा सीने में बेवस हुआ। उसने जल्दी में जब नैजा निकाला, बर्छी का फल अकबर के कलेजे में रह गया। अजरकुमल्ला, बस मसायब तमाम हो गए। अकबर ने आवाज दी, बाबा आखिरी सलाम। अब इस आवाज को सुनना था, कहा अब तेरे बाद दुनिया अंधेर है अकबर। इमाम हुसैन आए, इमाम हुसैन एक मरतबा अकबर के सरहाने बैठे, कहा मेरे लाल, मैं जैनब से वादा करके आया हूँ कि मैं तुम्हारा लाशा खैमे में लेकर जाऊंगा। ए अकबर, मेरी मदद करो, मैं तुम्हें खैमे में ले जाना चाहता हूँ, अपने ज़ईफ बाप की ज़ईफ़ी पर मेहरबान करो। अकबर ने कहा क्या करूं बाबा? कहा अपना हाथ मेरी गर्दन में डालो। अकबर ने एक हाथ गर्दन में डाला, कहा अकबर और मदद करो। अकबर ने कहा बाबा ये हाथ नहीं उठा सकता, सीने में बर्छी बड़ी तकलीफ दे रही है। हुसैन ने अकबर का हाथ उठाया, बर्छी का फल देखा, जख्मी कलेजा देखा, अपनी उल्टा आसमान को देखा, जमीन को देखा, एक मरतबा अकबर के जख्म में हाथ डाला। अब जो बर्छी को पकड़ा, अकबर का कलेजा हिला, कलेजे का हिलना था, जमीन करबला हिली। हुसैन ने जैसे ही कलेजा बर्छी निकाली, अकबर का कलेजा निकल आया, सीने से लगा लिया। मुसीबत سيعلم الذين ظلموا أيام قلبيا قلبون ألا لعنة الله على القوم الظالمين। خدایا تیری تمام در عظمت اور جلالت کا واسطہ ہم سب سے ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما। खुदाया हमारे आंसुओं को रुमाल जहरा में जगाए, इनायत फरमा। वारिस गम वारिस फर्श अज़ाइबा में ज़माना को हमसे राजी और खुशनूद फरमा। मोमिनात जितनी ज़रूरतमंद है, हाजतमंद है, उनकी हाजतों को रवा फरमा। जितने भी मोमिनीन दुनिया में जहाँ जहाँ भी मुश्किलों में, उनकी मुश्किलों को आसान फरमा। बीमारों को शिफाए कामिल वाजिल इनायत फरमा। जो रिस्क के लिए परेशान, उन्हें रिस्क के हलाले कसीर इनायत फरमा। परवरदिगारा बार बार अहले बैत की ज़ियारत नसीब फरमा। मर जाने के बाद मासूमीन की मखसूस शिफात नसीब फरमा। हुज्जत दौरा फरजंद ज़हरा इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा। नस्लन बाद नस्लन हजरत के बेहतरीन शियों में शुमार फरमा। करबला की उजड़ी हुई माओं का वास्ता, माओं को अपने बच्चों की हर हर खुशी देखना नसीब फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सूरह फातिहा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرجهم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرجهم। परवरदिगारा सूरह फातिहा पंजतन पाक चहल का मासूमीन शहीदा ने करबला असीरा ने करबला की खदमत में हदिया। इससे जो सवाब हासिल हुआ तमाम मोमिनीन वल मोमिनात खुसूसन
मरहूम हुसैन वली मोहम्मद प्रधान, मरहूमा फातिमा हुसैन प्रधान, मरहूम अशरफ हुसैन प्रधान, मरहूम आरजी लावजी शहदा, मोहम्मद अली हारजी लावजी शहदा, जाफर भाई दमानी, जेना बाई धानजी दमानी, हुसैन अली प्यार अली श्रॉफ, कुलसुम बाई करम अली पारेक करमाली पारेक, मिर्जा बाई जाफर अली रावजी, मिर्जा बवार अली इब्ने महदी हुसैन, वरदान फैमिली के तमाम मरहूमीन, शहदा फैमिली के तमाम मरहूमीन, बंदयाली फैमिली के तमाम मरहूमीन, श्रॉफ फैमिली के तमाम मरहूमीन, पारेक फैमिली के तमाम मरहूमीन, रावजी फैमिली के तमाम मरहूमीन, मुखी फैमिली के तमाम मरहूमीन को हदिया, बानिया ने मजलिस और हाजरी ने मजलिस के तमाम मरहूमीन को हदिया। इससे जो सवाब हासिल हुआ तमाम मोमिनीन वल मोमिनात को, खुसूसन मरहूमीन के गुनाहाने कबीरा और गुनाहाने सगीरा को दरगुजर फरमा, अहले बैत के सदके में मरहूमीन की कब्रों को मुनव्वर और कुशादा फरमा, इमाम हुसैन के सदके मरहूमीन की बरज़ख की मुश्किलों को आसान फरमा, दरजात को बुलंद से बुलंद तर फरमा, आने वाली हमारी भी मौत की कब्र की मंजिल हम पर आसान फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। कहते थे ज़ैनब तुम्हें अल्लाह को सौंपा, हम जाते हैं बहना, अरे होशियार हो बताया बिरादर कजा का, हम जाते हैं बहना, हम जाते हैं बहना, पर देश में दे का ना दवा तुमको बिरादर, पर क्या करूं पावा, पर क्या करूं पावा, अरे मजबूर हो कुछ बस जे नहीं, जो हो खुदा का, हम जाते हैं बहना, सुगरा को दुआ देना गले गले खूब लगाना, अरे यसरब को जो जाना, यसरब को जो जाना, क्या और जिया दानो फुरसत नहीं भाषा, हम जाते हैं बहना, कहना के तेरी याद में बाबा तेरा सोगरा, हसरत ज़्यादा उठा, हसरत और गर पानी मिले फातिहा शरबत पिलाना, हम जाते हैं बहना, अब बाद मेरे बच्चे हैं सब तेरे हवा
नाजो के है पाले, अरे घर याद करे मुझको तसल्ली उन्हें देना। हम जाते हैं बहना, हम जाते हैं बहन मारे जो सकी ना को कभी, शिमर सितम गए और छीन गए। अरे बेटी को मेरी हाथ से जालिम के बचाना। हम जाते हैं बहना, अरे बारे मिले जाए अगर कौमे सितम गए, एक रासी में कस कर उम्र की शिकायत ना जबां पर करी लाना। सीने पे अगर मेरे चढ़े शिमर सतम गए और काटे मेरा सर, अरे ये हाल मेरे बच्चों को ज़ैनब न दिखाना। ये सुन के माती गशे हुई ज़ैनब शबीरे का कहना तुम्हें अल्लाह को सौंपा। हम जाते हैं बहन, हम जाते हैं बहन। हुसैन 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 या सैयद शोहदा, या सैयद शोहदा, या अबा अब्दिल्लाह, या अबा अब्दिल्लाह, कर्बला में आकर ऐसा काम किया नाना का दुनिया में रोशन नाम किया। बातिल हर बिद्दत का काम तमाम किया, कुफर मिटाया और ऊंचा इस्लाम किया। या अबा अब्दिल्लाह, या अबा अब्दिल्लाह, सामने तेरे यारो यावर मारे गए, भाई बांधे और पिसर भी मार गए, कासिम और अब्दुल्ला मुस्तर मार गए, हाथों पर मैदान में असगर मार गए। या अब्दुल्ला, या अब्दुल्ला, तुझ सा कोई साबिर मौला हुआ ही नहीं, दाग बहादुर दिल पे लगे पर गिला ही नहीं, तुझ से मौला दिल भी किसी का दुखा ही नहीं, जख्मे दिल का गिला भी किसे किया ही नहीं। या अबाब दिल्ला, या अबाब दिल्ला,
Ya Sayyadu Shuhada, Ya Sayyadu Shuhada, Ya Aba Abdillah, Ya Aba Abdillah, Wawela Husaynam, Wawela Husayn, Wawela Husaynam, Wawela Husayn, Wawela Husaynam, Wawela Husayn, Pushte Fala Gham Shuda Adbar Ghame Sifte Rasul Saqalain, Wawela Husaynam, Wawela Husayn, Wawela Husaynam, Wawela Husayn, Hazrat Abbas Ali Mashq Bagardan Shuda Maktool Adain, Wawela Husaynam, Wawela Husayn, जानिबे दरिया बंदर होने अली रंगे हरबला जो है जमी माता में शब्बीर अली दर कौन है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिर्रब्बिलालमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وآل محمد وجل سورة فاتحة کا ثواب مجلس اب عبداللہ کا ثواب جو بھی ذکر الہی کیا گیا اس کا ثواب چاردہ معصومین علیہ السلام کے تصدق میں پہنچے جملہ مرو مومنین مومنات کی ارواحوں کے لیے خصوصاً فاطمہ بانو بنت حسین علی بھوجانی مشتاق علی بھائی کی یہ گھر والی ہے ذاکرہ انجم ابا شریف کی مادر ہے صادق عباس مکی علی اکبر مکی ذاکرہ انجم کمیل کی یہ ماں ہے پروردگار عالم اے اللہ کیا دن میں گئی ہے کیا رات ملی ہے پروردگار کیا مہینہ ملا ہے اسے مالک اس کی قبر کی منزل ہے تمام شیعان حیدر کرار کی قبر کی منزل ہے اب عبداللہ کے صدقے میں آسان کرنا مالک قبر والوں کو خوشی نصیب کرنا گناہ کو بخش دینا جو بیمار ہے اس کو شفا دلا دینا جہاں جہاں مجلسیں ہوتی ہے اب عبداللہ کے صدقے میں وہاں خیر عنایت کر دینا مسجد اور محفلوں کو پھر سے دروازے اس طرح کھلے کہ ہم جوگ در جوگ جا کے مجلسوں میں جا کے بیٹھ جائے پروردگار عالم اے غفور رحیم وبا کی بیماری سے تمام شیعان حیدر اقدار کو بچانا اس وبا کو جلد سے جلد نیست و نابود کر دینا تمام بیماریوں سے ہمیں محفوظ رکھنا صلی اللہ علیہ وآلہ عبداللہ السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوسیم السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا و سیدت نساء العالمین السلام علیک ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین سکائے سکینہ قمر بنی ہاشم و قاسم ابن الحسن و مسلم ابن عقیل و حانی ابن عروہ و حبیب ابن مظاہر و الغر شہید ریاضی السلام علیکم تمام شہدائے دشت کربلا و رحمت اللہ و برکاتہ آقائے غریباں مولائے بے قسام بادشاہ خراسان ضامنان یتیماں السلام علیک بی بی معصوم علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ السلام علیک یا صاحب عصر و زمان علمان من فتنۃ الزمان السلام علی الحسین وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين
السلام علیکم تمام شہدائے دشت کربلا جمیعاً ورحمت اللہ وبرکاتہ بر دشمنان اہل البیت لانا دشمن شمر ملون پر لانا دشمن نار حیدر حسین نار حیدر اللہم صلی علی محمد و آل محمد و جل پر